तीनों बहुत अच्छे दोस्त थे। तोता बहुत समझदार था, कबूतर बहुत दयालु था और चूहा। दोस्तों, मेरी मदद करो। चूहा, इधर आओ। आज समझ आया कि सच्ची दोस्ती मुश्किल समय में काम आती है। आज समझ आया कि सच्ची दोस्ती मुश्किल समय में काम आती है। तीनों ने वादा किया कि वे हमेशा एक दूसरे की मदद करेंगे।